अभी जो है ना बारिश का टाइम है प्लस गर्मी है, हमारा जो मेकअप है ना वो बहुत जल्दी बह जाता है। इसलिए आज मैं आप लोगों को सिर्फ फाउंडेशन से वाटरप्रूफ बेस बनाकर दिखाऊंगी और मेकअप लुक क्रिएट करके भी दिखाऊंगी। अभी मैं यहाँ पे पानी डाल रही हूँ ताकि आप बारिश बारिश में निकलो ना तो आपका मेकअप ख़राब ना हो, इसलिए मैं आपको रिजल्ट दिखा रही हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरा मेकअप जैसा का तैसा है। सबसे पहले लाइट वेट मॉइस्चराइज़र ले रही हूँ जो है लैक्मे का। इसके बाद थोड़ा सा ग्लो के लिए मैं ले रही हूँ, आप स्किप कर सकते हैं, ये स्विस ब्यूटी का मेकअप बेस प्राइमर हाइलाइटर। ठीक है, मेन इंपॉर्टेंट है यहाँ पे मैं ले रही हूँ विल्ट एंड वाइट का फोटो फोकस फाउंडेशन है, बहुत अच्छा है, थोड़ा सा ड्राई है तो अच्छे से ब्लेंड करना पड़ेगा आपको। उसके बाद कोई भी लूज़ पाउडर लेना है और अच्छे से पूरे फेस को सेट कर लेना है। ठीक है, यहाँ पे एक आई पैलेट से मैं अपनी आईब्रो को सेट कर रही हूँ। सेम आई पैलेट से मैंने आई शेडो लगाया, अब लाइनर और काजल अप्लाई कर रही हूँ। ठीक है, आप वाटर प्रूफ यूज़ कर सकते हैं, मैंने ऐसे यूज़ किया है। और यहाँ पे मैं ब्लशर से ले रही हूँ, सॉरी एक आई पैलेट से मैंने ब्लशर लगा लिया, हाइलाइटर लगा लिया और हुडा